First and today we'll focus on study of compounds ammonia, and in this again we will focus on the reduced syllabus. First of all, we should understand what is the formula of ammonia, that is NH3, right? So this is the formula. You know, this contains, this is the nitrogen atom, one atom of nitrogen is there, three atom of hydrogen is there. Okay, this is the formula which you know. But we are not focusing on these things and we are not seeing how this is formed. I am just giving you an idea. Let's focus on the main part of the syllabus that is there in your course. We have to focus according to the reduced syllabus which is being given to us. So we'll focus on the lab method for it. And in this lab method, the main part that will come is that the ammonia has been obtained from the ammonium salts. Okay? So from ammonium salts, you have to see how the ammonia will be formed from the ammonium salts. So for that, it is very important that ammonium salt is being used, and in this we add an alkali. It takes place, you have to heat it, you get a salt, then you get ammonia, right? Ammonia plus water. Now this equation which I am writing down, it is a word equation, right? So ammonium salts, you can use any of the ammonium salts. There are many salts like ammonium chloride, you can use NH4Cl. This is the, I am talking about the reactant part. Thik? So you can use ammonium chloride, or you can use ammonium sulfate, NH4 whole twice SO4. Now please listen children, there is ammonium nitrate also, but you will not use it. Ammonium nitrate you will not use it, okay? Ye nahi use karna hai aapko. I will tell you why you are not using it, because the reason is that you, this particular ammonium nitrate, if you are using it is explosive in nature. ठीक है, इससे जैसे atomic bombs वगैरह जो होते हैं वो ये इसी से बनते हैं. तो इसका reason है we are not using it because it is explosive in nature. पता चला आपने ammonium nitrate से reaction करने लगे. और दूसरी point ये होता है ये decompose कर जाता है, and may itself decompose forming nitrous oxide and water vapor. ठीक है, अगर पूछा जाता है, ये रीजन का क्वेश्चन है कि why you are not using ammonium nitrate, तो आप रीज़न देंगे कि it is explosive in nature and it decomposes to give you nitrous oxide and vapor, water vapor. You can change the language, it is not required that the same language you will focus. So I think this is clear to you. Now let's talk about alkali. Hum kaun kaun si alkalis yahan use kar sakte hain. So alkalis, you can use NaOH, you can use calcium hydroxide. Okay, ye hum le lete, and that's why we are using all these things. हम इनमें कोई भी use कर सकते हैं, इसमें कोई issue नहीं है, लेकिन हम mainly इसमें जो lab method के लिए आप calcium hydroxide use करेंगे. Let's see why we are using calcium hydroxide. अब जैसे teacher ने कहा कि calcium hydroxide आप ही हम लोग lab method में use करते हैं, वैसे तो आप दूसरे भी ले सकते हैं, ऐसी कोई issue नहीं है. क्योंकि हम calcium hydroxide इसीलिए लेते हैं क्योंकि पहली चीज़ होती है, इट इज़ चीप, सस्ता टिकाऊ. ठीक है, दैट्स वाई वी आर यूजिंग, एंड इट इज़ unlike other this thing, it is non-deliquescent. So जैसे NaOH देखेंगे ना, तो वो जब आप एटमोसफियर में कॉन्टैक्ट में आते हैं तो लिक्विड फॉर्म में, वो पेबल्स के फॉर्म में होते हैं, और वो मतलब मॉइस्चर एब्जॉर्ब करने लगते हैं. ठीक है, तो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होने लगते हैं. यहाँ पर क्या है, ये यू आर से इट इज़ नॉट अ, और इट इज़ नॉट डेलीक्वेसेंट इन नेचर. ठीक है, इसीलिए हम ये यूज़ करते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड. चलो इसमें कुछ और चीज़ें लेते हैं हम लोग, एक चीज़ और लेते हैं, रेशियो. ये दो रिएक्टेंट्स आपने यूज़ करें तो रेशियो जो होता है, आपको ध्यान देना है, हायर रेशियो ऑफ या रेशियो बाय वेट
ऑफ द एल्किली यूज्ड। ठीक है, तो ये क्योंकि देखो जो NH4OH होता है, सॉरी NH4Cl होता है, ये सब्लिमेशन पे चला जाता है ना, यार तुमने एग्जांपल देखा होगा ना, इट गो फॉर सब्लिमेशन, या सब्लिमेशन पे जाता है अमोनियम क्लोराइड। तो सब्लिमेशन ऑफ अमोनियम क्लोराइड टेक्स प्लेस व्हेन यू आर हीटिंग द सॉलिड। ठीक है, तो इसमें लॉस होने लगता है, तो ये हो जाता है कि आप जब इसको हीट करोगे भाई, तो ये सब्लिमेशन पे जा रहा है, ये हीट अप ऑन हीटिंग इन द सॉलिड स्टेट, सो दैट इज़ द लॉस बाय। और जब आप हीट करोगे तो जाहिर सी बात है कि एल्किली भी आपका उड़ता है ना, तो इसीलिए थोड़ा सा आपको ध्यान रहना है कि आपको इसको हायर रेशियो पे यूज़ करना है। नाउ लेट्स कम टू द रिएक्शन पार्ट। सपोज करो NH4 हमने Cl यूज़ करा एंड वी आर यूजिंग NaOH। लेट्स टॉक अबाउट विद द NaOH फर्स्ट ऑफ ऑल। सो इट गिव्स यू NH4, NaCl सोडियम क्लोराइड सॉल्ट देगा, अमोनिया गैस दे देगा और साथ में आपको वाटर दे देगा। ठीक है, सो दिस वे यू हैव टू कीप इट इन माइंड दैट यू हैव टू यूज़ योर रिएक्शंस एंड यू हैव टू बैलेंस इट, चेक द बैलेंसिंग पार्ट, इट्स ऑल्सो देयर। अब हम अमोनियम सल्फेट यूज़ करते हैं, देन वी यूज़ NaOH, सो Na2SO4 प्लस ट्वाइस ऑफ वाटर प्लस अमोनिया। ठीक है, सो पुट टू ओवर हियर, सो दिस वे ऑल्सो यू कैन हैव योर पॉइंट। नाउ लेट्स कम टू NH4 होल ट्वाइस, SO4 कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हम यूज़ कर रहे हैं, सो कैल्शियम सल्फेट प्लस वाटर प्लस NH3, सो पुट इट टू ओवर हियर एंड पुट इट अगेन इफ यू सी टू ओवर हियर, सो टू यहाँ पे भी रखिए बैलेंसिंग के लिए। ठीक है, अब हमारे पास एक और रिएक्शन आता है NH4Cl प्लस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, हम सबके साथ ले रहे हैं ना, देन इट गिव्स यू कैल्शियम क्लोराइड प्लस वाटर प्लस NH3। ठीक है, बैलेंसिंग करने के लिए पुट इट टू ओवर हियर, यू पुट टू ओवर हियर एंड ओवर हियर ऑल्सो यू बैलेंस इट विथ पुटिंग टू ओवर हियर। दिस रिएक्शन, ये जो रिएक्शन है आपकी, ये आपकी लैब मेथड की भी रिएक्शन है। ठीक है, जनरल मेथड्स भी हैं, टोटल आपकी चार हैं, ये देखो 1, 2, 3, 4 रिएक्शन आते हैं, बट इफ़ द टीचर आस्क यू राइट डाउन द लैब रिएक्शन फॉर द प्रिपरेशन ऑफ अमोनिया देन यू विल राइट डाउन दिस, इफ़ यू आर राइटिंग दिस आई गिव यू 0। सो दिस इज़ योर लैब मेथड रिएक्शन, यू हैव टू पुट इट दिस, सो प्लीज़ वेन यू आर सीइंग इट मेन फोकस ऑन दिस दैट यू हैव टू सी। सो बेसिकली देखो जितने भी अमोनियम सॉल्ट्स हैं, जितने भी हैं आपके अमोनियम सल्फेट है, अमोनियम क्लोराइड, अगर आप लैब में देखेंगे दे आर वाइट इन कलर। ठीक है, जितने भी ये सॉल्ट्स हैं सब वाइट सॉलिड्स होते हैं एंड दे ऑल आर सॉलिबल इन वाटर, तो वे बहुत आराम से अमोनिया गैस इसमें। अब क्वेश्चन क्या आता है, डायरेक्ट पूछा राइट डाउन द लैब मेथड्स यू राइट डाउन दिस पर्टिकुलर रिएक्शन। सपोज दे आस्क यू द कलर ऑफ द सॉल्ट्स, तो ये जितने कलर ऑफ द सॉल्ट अगर आपसे पूछा जाए तो ये सब क्या है, वाइट कलर के हैं। ठीक है, तो ये वाइट सॉलिड्स होते हैं। सेकेंड थिंग इज़ दैट, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन दे आर आस्किंग यू आफ्टर दिस थिंग कि आपका क्या नाम है, ये गैस कैलिब्रेट होती है, नेम द गैस, सो यू नो दैट द नेम द गैस अगर आएगा क्वेश्चन, तो व्हाट यू विल राइट डाउन, अमोनियम गैस इज इवॉल्व। ठीक है, एक क्वेश्चन अगर ऑब्जर्वेशन में पूछा जा रहा है, ऑब्जर्वेशन का अगर क्वेश्चन है तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर, अमोनिया जो गैस होती है वो बेसिकली आपकी लिब्रेट्स विथ पंजेंट स्मेलिंग। ठीक है, ये होता है, या आप ये भी लिख सकते हो पंजेंट ऑर्डर या पंजेंट स्मेल या पंजेंट ऑर्डर, आप कुछ भी लिख सकते हो, ये भी आंसर है। ठीक है, ये कब है, जब आपका ऑब्जर्वेशन में, पर ब्रैकेट में लिख दीजिएगा कौन सी गैस है, इट्स अमोनिया गैस। I think this portion is clear to you. Now you are seeing what are the reactants are formed, what are the products are, what are the reactants are there, what are the products are there. So this is your reactant product portion is being clear. Now let's cover with this diagrammatic portion. We'll see to it. So this is the diagram. Diagram is also there in the course. So but they never ask you to draw the diagram. But just see
हाउ द अरेंजमेंट ऑफ दीज ऑपरेटर्स आर देयर. बेसिकली प्रोसेस क्या होता है, ये आपका राउंड बॉटम फ्लास्क है, दैट इज़ बी इंक्लाइंड, टेढ़ा रखा गया है, ठीक है. एंड इन दिस दे आर एडिंग द अमोनियम सॉल्ट, अमोनियम क्लोराइड एंड कैल्शियम हाइड्रोक्साइड डाला है, हीट कर रहे हैं. इट इज़ कनेक्टेड टू द ड्राइंग एजेंट दैट इज़ यूज एज अ कैल्शियम ऑक्साइड. And on the top they are placing a gas jar in which you are seeing ammonia has been filled. Now just focus on it, how this gas is been there, yeah, what type of collection way are there for this gas. Now just see this ammonia gas that is being collected, ye pass kara ja raha hai calcium oxide se. Calcium oxide ka kaam kya hai, drying agent hai, jo bhi moisture hoga isme usko wo absorb kar lega. It will absorb all the moisture from here and it will be collected on the top. Now let's come to this part, that what do you think, how the displacement is. It's a empty container, so it is downward. नीचे से pipeline आ रही है ना, ऊपर से तो नहीं आ रही है, नीचे से जा रही है. So it is downward displacement of air takes place. So what is the case over here, how it is collected, it is downward displacement of air. Now what does it means? Is downward displacement of air की condition में हो गया, it is lighter than air. देखो हल्की है ना, इसीलिए ऊपर आ रही है, तो it is lighter than air. This thing you have to focus on the collection part. Drying agent आपने देख लिया है कि आप calcium oxide लेते हैं, जिसका दूसरा नाम होता है quick lime. It is also known as quick lime. So these are the cases you have to, this is a general idea. यहाँ से आपने डाला, आपकी gas बनेगी, NH3 गैस बनेगी, जो वाटर भी कंटेन कर रही होगी वो यहाँ पास होएगी, इस पर पास जाएगी, और जो भी वाटर मॉलिक्यूल्स होंगे वो यहाँ वाटर वेपर्स बेसिकली वो सब कैल्शियम ऑक्साइड एब्जॉर्ब कर लेगा और ड्राई अमोनिया गैस विल बी कलेक्टेड ओवर हियर. नाउ प्लीज़ कीप थिंग्स वेरी इन फ्यू पॉइंट्स ओवर हियर. राइट, राउंड बॉटम फ्लास्क यू आर यूजिंग बट इट इज़ इनक्लाइंड, टेढ़ा रखा गया. वाई इट इज़ इनक्लाइंड, वॉट इज़ द केस, इट इज़ अ क्वेश्चन. सो द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इज दैट यू गेट अ मैक्सिमम सरफेस एरिया फॉर द रिएक्शन, या ज़्यादा जगह मिलेगी आपको रिएक्शन कंडक्ट करने के लिए, इसीलिए हम इसको इंक्लाइन करते हैं, और ताकि गैस जो, क्योंकि वाटर वेपर भी है, ठीक है, इसके अंदर बन रहा है और अमोनिया भी बन रही है, तो कहीं ऐसा ना हो कि प्रेशर ज़्यादा क्रिएट हो जाए और ये ब्लास्ट कर जाए, तो इजिली ये आराम से यहाँ पास हो जाती है, ठीक है. सो दीज थिंग्स आर देयर. सो दिस इज़ द जनरल वे हाउ वी हैव डिस्कस अबाउट द ड्राइंग एजेंट एंड वॉट ऑल ऑपरेटर्स इज बीन देयर. And what all this thing collection we have seen, that it is collected by downward displacement of air, because air is it's lighter than air, this thing we have seen. Then the question arises, why we are not using in dissolving this ammonia with in water. हमने downward displacement of water क्यों नहीं करा है. Why we are using downward displacement of air, because ammonia is highly soluble in water. ये भी बिल्कुल HCl की तरह है, जैसे HCl acidic nature थी, ये उल्टी है, basic nature की है, और ये भी water में soluble है, ठीक है. Like one volume of water can dissolve about 702 volumes of ammonia. So these are the ways or the important things that is being asked. Now let's talk about, are you getting my point, कि how you are collecting the this thing, collection is clear, और ये highly soluble in water है, इसीलिए हम इसको water में collect नहीं कर रहे हैं. One volume of water dissolve कर सकती है around 702 volume of ammonia gas. तो I think this is clear to you. Now some question arises, we have focused like drying agent. Drying agent, now drying agent if you see, we are using calcium oxide, that is quick lime. But there are other drying agents also. We have this thing P2O5 is there. You have this thing sulfuric acid is there. ठीक है, concentrated with sulfuric acid. ये phosphorus, 5 times oxygen है तो penta oxide. ठीक है, phosphorus penta oxide, concentrated sulfuric acid is there. And you have fused calcium chloride. ठीक है, this is there. So these three drying agents are also there. Apart from the, ये सारे drying agents हैं, लेकिन we are only using quick lime. We are not using this thing, we are not using this, we are not using this. Why? Because these things, अगर हम ये phosphorus penta oxide का अगर ammonia, ये तीनों जो हैं basically react कर जाते हैं. Ammonia जो gas है, NH3 is basic in nature, remember that. It is a basic gas. Seeing that the drying agent, that is quick lime, has been used, and in case of ammonia, if you remember that quick lime is also basic in nature,
एंड अमोनिया गैस विच यू आर यूजिंग इट्स ऑल्सो बेसिक इन नेचर, राइट? सो बोथ आर बेसिक इन नेचर. सो वैन बोथ आर बेसिक इन नेचर तो दे डू नॉट रिएक्ट. तो रीज़न वाई वी आर यूजिंग क्विक लाइम बिकॉज क्विक लाइम इज बेसिक इन नेचर, अमोनिया गैस इज बेसिक इन नेचर, सो दे डू नॉट रिएक्ट विथ ईच अदर बिकॉज क्विक लाइम इज बेसिक इन नेचर एंड अमोनिया इज ऑल्सो बेसिक इन नेचर. ठीक है. नाउ द क्वेश्चन आ रहा है देर आर मैनी अदर ड्राइंग एजेंट्स बट वी आर नॉट यूजिंग. जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड को देखते हैं वो हम नहीं रिएक्ट नहीं यूज़ करते हैं. क्यों? क्योंकि कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड इज़ एन एसिड और अमोनिया जो है उसका क्या नेचर है, बेसिक इन नेचर. जैसे हम ये ड्राइंग एजेंट ले रहे हैं, ठीक है, सबको देखते हैं कि कौन क्या कर रहा है. तो अब ये एसिड है, ये बेसिक है, तो क्या बन जाएगा प्रोडक्ट में, आपको क्या बन जाएगा, सॉल्ट बन जाएगा. ठीक है, यहाँ सॉल्ट बन जाएगा. अब क्या सॉल्ट बन जाएगा आपको, तो ये आपको अमोनियम सल्फेट. तो अमोनियम सल्फेट क्या होता है, एक सॉल्ट होता है. कौन सा सॉल्ट होता है, नॉर्मल सॉल्ट होता है. भाई टीचर पूछ सकती है ना कि कौन सा सॉल्ट बना है, तो नॉर्मल सॉल्ट है. ठीक है, दीज थिंग्स फ्यू थिंग्स आर गिवन, फ्यू थिंग्स आर नॉट गिवन इन द बुक. अब नेक्स्ट इज आपने P2O5, ठीक है, फॉस्फोरस पेंटा ऑक्साइड. क्या है ये, फॉस्फोरस पेंटा ऑक्साइड, ये भी एसिडिक नेचर है, ये रिएक्ट करेगा अमोनिया से. ठीक है, तो ये भी रिएक्ट करेगा और इसमें वाटर की और कंडीशंस रिक्वायर्ड है, तो अमोनियम फॉस्फेट मिलता है. सो अमोनियम फॉस्फेट इज दिस, क्या नाम है इसका, अमोनियम फॉस्फेट. अभी बैलेंसिंग कर रहे हैं रिएक्शंस को, इट्स अमोनियम. ऊपर वाली भी रिएक्शन में बैलेंस करेंगे, बैलेंस कहीं नहीं करा है अभी हम लोग ने. अमोनियम फॉस्फेट इज बीन फॉर्म. ठीक है, ये क्या, ये भी कैसा सॉल्ट है आपका, नॉर्मल सॉल्ट है. ऊपर वाले में बैलेंस करिए, यहाँ ट्वाइस लगा दीजिए क्योंकि यहाँ 2 गिवन है. इसमें भी आप चेंज करिए, यहाँ पे आपका 3 लगेगा, यहाँ आपको 6 लगेगा, यहाँ पे आपको 2 लगेगा. ठीक है, तो ये आपका अमोनियम फॉस्फेट, दिस इज़ ऑल्सो वॉट अ नॉर्मल सॉल्ट इज बीन देयर. तो दिस इज थिंग्स आर फॉर्म. नाउ नेक्स्ट इज व्हेन अमोनिया रिएक्ट्स विथ योर कैल्शियम क्लोराइड. कैल्शियम क्लोराइड जो होता है वो भी आपका फ्यूज्ड, यहाँ कैल्शियम क्लोराइड आप ले रहे हैं, ये अमोनिया के साथ रिएक्ट करेगा. अमोनिया बेसिक है. ठीक है, अब यहाँ पे आप देखती है क्या बनता है, ये एक एडिशनल प्रोडक्ट, जबकि ये भी एक बेसिक इन नेचर है, ये सॉल्ट है नॉर्मल, और ये आपका आप देखते हैं बेसिक इन नेचर है, तो ये एक आपका कैल्शियम क्लोराइड .8 वाटर मॉलिक्यूल, ये एक एडिशनल प्रोडक्ट बना लेता है. ठीक है, ठीक, तो ये भी पॉसिबिलिटी नहीं है. आपको क्या बनाना है, आप चाहते हैं कि अमोनिया ड्राई हो जाए. ठीक, और यहाँ पे क्या हो रहा है, प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, इसीलिए हम इन ड्राइंग एजेंट्स को नहीं यूज़ करते हैं. सो नाउ इट्स क्लियर टू यू ना कि भाई वी आर नॉट यूजिंग दीज ड्राइंग एजेंट्स बिकॉज दे रिएक्ट्स, दे आप क्या लिखेंगे, दे रिएक्ट्स केमिकली विद अमोनिया. और जो भी पूछा जाएगा वो रिएक्शन भी आपको आंसर में लिखना है और आंसर्स का नाम लिखना है. ठीक है, अब एक और क्वेश्चन आता है, हम दोबारा से देख लेते हैं. कलेक्शन ऑफ द गैस, लेट्स फोकस ऑन इट. ठीक है, आपने मैंने पहले ही बताया था कैसा कलेक्शन होता है, डाउनवर्ड डिसप्लेसमेंट ऑफ एयर. आपने वाटर क्यों नहीं लिया, क्योंकि अमोनिया इज हाईली सॉल्युबल इन वाटर. ठीक है, अब इससे क्या, डाउनवर्ड से तुम्हें पता चलता है, डाउनवर्ड डिसप्लेसमेंट से, कि अमोनिया गैस इज लाइटर देन एयर. ठीक है, वाटर से ये इधर एयर से ये पता चलता है इट इज़ हाईली सॉल्युबल इन वाटर. ठीक है, इसीलिए हम यूज़ कर सकते हैं. आई थिंक इट इज़ क्लियर कैसे 1 वॉल्यूम ऑफ वाटर डिजॉल्व करता है आपका 702 वॉल्यूम ऑफ अमोनिया. ठीक है, इसमें भाई प्रेशर भी लगता है, टेम्परेचर अराउंड 20 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए, टेम्परेचर प्रेशर 180 एम 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर होना चाहिए. ठीक है,
तो ये थोड़ा ध्यान रखना है आपको. आई थिंक दिस पार्ट इज क्लियर टू यू. वी हैव डिस्कस्ड द लैब मेथड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ अमोनिया फ्रॉम अमोनियम सॉल्ट्स, दैट इज क्लियर. मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस आल्सो वी हैव डिस्कस. सो आई थिंक प्लीज फोकस ऑन, आई एम स्टिल राइटिंग फ्यू क्वेश्चंस जो आते हैं, व्हाई आई एम राइटिंग, देन यू कैन सी. सो लेट्स डिस्कस विद दीज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस. आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड बट आई एम राइटिंग आउट व्हाई अमोनियम नाइट्रेट इज नॉट यूज्ड एज वन ऑफ द रिएक्टेंट, व्हाई कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इज यूज्ड, व्हाई राउंड बॉटम फ्लास्क इज केप्ट इन इंक्लाइंड पोजिशन, नेम द फॉलोइंग लाइक रिएक्टेंट्स, ड्राइंग एजेंट्स और प्रोडक्ट्स, ये सब. व्हाई क्विक लाइम इज यूज्ड एज अ ड्राइंग एजेंट्स, हाउ अमोनिया गैस इज कलेक्टेड. नाउ दिस क्वेश्चन, व्हाई कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड, कुछ भी पूछ सकते हैं, कोई भी एक. व्हाई कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड या फॉस्फोरस पेंटाऑक्साइड या फ्यूज कैल्शियम क्लोराइड इज नॉट यूज एज अ ड्राइंग एजेंट फॉर अमोनिया गैस, ठीक है. या फॉर्मेशन ऑफ लैंग्वेज कुछ भी हो जाए, पर यही क्वेश्चन घूम करके फिर क्या आते हैं. व्हाई अमोनिया गैस नॉट कलेक्टेड ओवर वाटर, व्हाई हाई रेशियो बाई वेट ऑफ एल्कली इज यूज इन द फॉर्मेशन ऑफ अमोनिया गैस इन लैब्स, या व्हाई हाई रेशियो बाई वेट ऑफ द एल्किली में क्या क्या आपका यूज़ हो रहा है. यहाँ पर आप यूज़ कर रहे हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, या भाई NaOH को यूज़ कर रहे हैं जो कि सोडियम हाइड्रोक्साइड है, ठीक है. तो कोई भी टीचर दे सकती है. तो देखो ये नहीं कि मैम ने क्वेश्चन लिख दिया तो यही आएगा, एनी ऑफ द क्वेश्चन कैन बी चेंज और लैंग्वेज ऑफ द क्वेश्चन कैन बी चेंज ऑल्सो. सो प्लीज़, बट दीज आर द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन दैट आर आस्क, ठीक है, या हाउ द गैस इज कलेक्टेड और हाउ यू कैन आइडेंटिफाई, एक और आ जाता है हाउ यू कैन आइडेंटिफाई अमोनिया गैस, ठीक है. तो आइडेंटिफिकेशन वाला क्वेश्चन भी होता है, तो वो ये होता है कि ग्लास इसका आंसर है, आपकी बुक में पेज नंबर 164 पे गिवन है. डिप्ड ग्लास रॉड इन कॉन्सेंट्रेटेड SCl एंड ब्रिंग टू द माउथ ऑफ द जार कंटेनिंग दिस थिंग अमोनिया गैस, देन डेंस वाइट फ्यूम्स ऑफ अमोनियम क्लोराइड इज बीन फॉर्म्ड, ठीक है. तो ये आइडेंटिफिकेशन वाला क्वेश्चन होता है, आपका लास्ट पॉइंट है बुक्स में. तो प्लीज़ फोकस ऑन दीज क्वेश्चन दैट इज आस. होपफुली दिस लैब मेथड ऑफ अमोनिया इज क्लियर टू यू ऑल एंड नाउ यू आर अवेयर ऑफ इट, हाउ यू हैव टू डू दिस पोर्शन फ्रॉम दिस पर्टिकुलर चैप्टर.